नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज फ्लैश में। मैं हूं आपके साथ सलोनी। बढ़ते हैं खबरों की ओर। पहलगाम में हुए आतंकी हमले के बाद देश भर में मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। इसी क्रम में सरवाड़ ब्लॉक के राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय दौलतपुरा में आज भारतीय सेना के समर्थन और नागरिक सुरक्षा जागरूकता के उद्देश्य से मॉक ड्रिल आयोजित की गई। प्रधानाध्यापक गोविंद वल्लभ शर्मा ने बच्चों को युद्ध जैसी स्थितियों में सुरक्षा उपायों की जानकारी दी। विद्यालय स्टाफ अयूब खान, सुखपाल गुर्जर और वीरेंद्र प्रताप सिंह ने भी भाग लेकर बच्चों का उत्साह बढ़ाया और ऑपरेशन सिंदूर की जानकारी साझा की। इस गतिविधि से बच्चों में देशभक्ति की भावना मजबूत हुई और युद्ध के प्रति उनका डर कम करने का प्रयास किया गया। अभी तक के लिए इतना ही और खबरों के लिए बने रहिए न्यूज फ्लैश के साथ। नमस्कार।